आज हम आपके लिए लाए हैं इंको का इंपोर्टेड रोटरी टूल किट। इस तरह के आपको बॉक्स पे मिलेगा और इंको इसका जो है ब्रांड नेम है। 130 वाट इसकी पावर है, मल्टीपर्पज टूल किट है। घर और कमर्शियल काम के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे इसका ऑन ऑफ का ऑप्शन है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं। इसके साथ जो है ब्लॉक बटन है। यहाँ से इसकी स्पीड्स आप चेंज कर सकते हैं। 6 इसमें जो है स्पीड्स आती हैं। बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है, ठीक है। ये इसके साथ अपना एक्सटेंडर आता है और मुख्तलिफ एक्सेसरीज साथ मिलती है, ठीक है। जैसे वुड एंड आयरन कटिंग ब्लेड्स हो गए, सैंड पेपर हो गए, बफर्स, इनग्रेविंग, ड्रिलिंग और डिज़ाइन बिट्स हो गए। इंतहाई प्रीमियम प्रोडक्ट है, स्पेशली जियोलॉजिस्ट के लिए जो है डिज़ाइन किया गया है। क्वालिटी ऑफ फिनिशिंग आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी है। लिमिटेड स्टॉक अवेलेबल है। अभी ऑर्डर करने के लिए importium.pk विजिट करें या व्हाट्सएप पर रब्ता करें।